नमस्कार रंजना पाटील ठाणे डेली न्यूजमध्ये आपले सर्वांचे हार्दिक स्वागत करते आपल्या शहरातील दररोज ताज्या घडामोडी पाहण्यासाठी आताच आमच्या चॅनलला लाईक सबस्क्राईब जरूर करा सर्वात पहिले आपल्या मोबाईलवर उल्हासनगर कैलास कॉलनी सिद्दीकी बदर्स मोबाईल शॉपमध्ये मनी ऑर्डर करण्याची देखील सुविधा असल्याने दुकान मालकाची दहा हजाराची फसवणूक आपके साथ मेरे साथ एक्चुअली ये हुआ था दस तारीख के टाइम पे दस तारीख के दिन पे एक कस्टमर आया मुझे बोला कि मुझे टेन थाउजेंड रुपीज़ मुझे विड्रॉल करना है मैंने बोला ठीक है तो मैंने भाई को फोन किया मैंने टेन थाउजेंड रुपीज तेरे अकाउंट में भेजता हूँ मुझे बताना तो उसने बोला ठीक है तो इसने बोला कोई फ़ोन पे बात कर रहा था उसने बोला कि मैं टेन थाउजेंड आपको भेज रहा हूँ तो मुझे कैश देना मैंने ठीक है लेकिन उसने ना टैक्स मैसेज किया मुझे उसने मुझे टेक्स्ट मैसेज किया मुझे पता नहीं चला बट सेम उसके जैसा था बैंक के जैसा आता है सेम वैसा था तो बाद में मैंने दूसरे दिन उसको चेक किया जब अकाउंट टेली किया तो उसमें पता चला कि उसने मेरे स्कैम किया था okay, किस तरह का मैसेज था मैसेज इस तरीका का था जैसे अकाउंट का अपना बैंक का जो डिटेल मैसेज आता है सेम उस तरीके का था उसको एडिट किया हुआ था उसको सेम एडिट किया हुआ था तो मैंने मुझे ऐसा लगा कस्टमर का टाइम था तो मुझे लगा कि उसने किया होगा उसने कराया उसको पैसा तो उसने गिना भी नहीं ऐसे लेके चला गया वो में मैंने पुलिस स्टेशन में तकरार दी अभी गया था मैं तो मैंने दिए तो उन्होंने आश्वासन दिया है कि बोला हो जाएगा अभी मैंने जस्ट रिसेंटली अभी जाके अर्जी दे के आये मैंने उनको तो क्या पुलिस के से मुझे कहा गया है कि आप अर्जी दे दो उसके लिए हम शोध करेंगे जितना जल्द से जल्द हो जाएगा मैं आपको करके दे देंगे हम आपको मैं ट्रांसफर वालों के लिए आप क्या अपील करना ट्रांसफर वालों को मैं तो ये कहना चाहूंगा कि कभी भी अगर कोई पैसा निकालने आए या फिर डालने आए तो पहले आप उसकी तहकी करें कोई किसी ने बोला कि मुझे कैश चाहिए जैसे तो पहले मैसेज पे मत जाएं आप अपना अकाउंट चेक करें अकाउंट चेक करने के बाद ही आप उसे पैसा वगैरह लें मतलब डिटेल चेक करके आप ही पैसे उसको दें ऐसा नहीं कि जैसे मेरे साथ हो वैसा आप लोग किसी के साथ हो वैसा उसके लिए थोड़ा सतर्क रहिए मेरे तो यही कहना और क्या कहें